बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह की रहमत करम और शुक्र के साथ आज का वीडियो हम शुरू करते हैं। तो आज हम दिखाने वाले हैं कि जो हमारा ज़री मॉडल फार्म है जो माल्टों के बाग पर मुश्तमिल है। तो हम गुलफाम भाई से पूछेंगे कि ये बाग कितने एकड़ पर मुश्तमिल है, क्योंकि हमें तो पता वगैरह भी नहीं होता कि ये बाग कितने एकड़ पर मुश्तमिल है, कौन कौन सी वैरायटी है। क्योंकि इस बाग का मैनेजर भी गुलफाम भाई है, तो हम इससे पूछेंगे कि ये बाग में कौन कौन सी फलों की वैरायटी है। तो पूछेंगे, हम इधर आए हुए हैं अपने बाग। तो हम बहुत ज़्यादा आगे चल गए, तो फिर गुलफाम भाई से पूछेंगे कि इधर कुछ अभी यासर आप देख सकते हैं ये नागा हम पूरे कर रहे हैं इसके, ठीक जी है। इधर ये हमारी कलियाँ देखो, ये पड़ी है जो बाग के अंदर जो दवाई लगाई जाती है, जी मतलब ये इसका खर्चा भी ज़्यादा है जी, क्योंकि इसको लेने के लिए दवाई शवाई इसको डालनी पड़ती है, सारा कुछ करना, क्योंकि इसको फिर कीड़ा लगता है जिसे ठीक हम है अपनी ज़बान में सीवी कहते हैं। ठीक। अभी मैं आपको पौधे दिखा देता हूँ। यासर ये दिखाएं जिसको सीवी लगी है। तो हम गुलफाम भाई दिखा रहे हैं कि यासर ये दरख्त देख रहे हैं पौधा, जी इसने पिछले साल पूरा फल लिया हुआ था, सही है ऊपर। जी इसको ये बीमारी लगी नीचे कीड़े वाली, ठीक जो मैं आपको पैकेट दिखा रहा था, जिस पर मैं कमरे में पड़े आपको दिखा दूंगा वो भी। ठीक है तो अभी 2 और पौधे थे वो हमने काट दिए यहाँ से। ठीक है। तो ये अब फल वगैरह नहीं उगाएगा गुलफाम भाई? बस जल गया, बस एक अभी ये पतरे शतरे ले रहा है, लेकिन फिर भी इसके ऊपर दवाई डाली हुई है। जी देखते हैं अभी हरियाणा तो हो रहा है। जी ये छोटे छोटे पौधे नागे लगाए हुए, ये जो मैं आपको चीज़ दिखाना चाह रहा हूँ, जिनको शुगर होती है ना, जी इसकी मतलब मांग ज़्यादा है इस पौधे की। शुगर ठीक है जो इनको ज़्यादा होती जिसको होती है, ये शुगर के लिए मतलब इनकी खाया जाता है, और दिल की जो बीमारी होती है। तो ठीक है ये ठीक जो अभी है ना, इसको ड्रे फ्रूट बोलते हैं। तो ये अभी इससे मज़ीद बड़ा होगा तकरीबन, यानी कि तकरीबन ये 1 किलो पे पूरा आ जाएगा। ठीक है 1 किलो पे ये पूरा, ये छोटा है। हम्म, ये वो चीज़ है। आगे आगे मैं पूरी सारा दिखा दूँ, सारा दिखाना है। जी सारा देखना है, 10 एकड़ पर मुश्तमिल है। तो ये भी हमारी वो खट्टी खट्टी खड़ी हुई है, जी साइडों पे लगाई हुई है। जी ये और ये वो मीठा भी अंदर सारा अंदर, ये छोटे छोटे नींबू के पौधे लगाए हुए बीच में चल रहे। ये किन्नू है यासर, जी मैं खोलिए ना। अंदर साइड वाले दिखाइए सारे। गुलफाम भाई ये कौन सा पौधा है? ये शकरी है यासर भाई। शिकरी है। हाँ, फल तो इस पर भी अच्छा लगा हुआ है। बस फिर ये लगे हुए हैं ये शकरी। ये किन्नू है यासर भाई। तो बाग की फसल गुलफाम भाई कब तक तैयार हो जाएगी? ये बस अभी ऐसा समझिए कि तीसरे हिस्से में तैयार हो चुकी, बस चौथा हिस्सा इसका तैयार होना है। अच्छी बस इनकी ये बस अभी आप देख रहे हैं कलर इसका तब्दील हो चुका है। तो गुलफाम भाई ये कौन सा पौधा है? ये मौसमी है। मौसमी। हाँ, तो तकरीबन ये फसल तैयार हो चुकी है, बस ये 2-3 माह है इसकी फसल के। हालांकि ये मार्केटों में आ चुका है। जी तो इसमें ये बस मार्केट में आ मार्केट में चुका, लेकिन अवेलेबल इनमें है। मिठास नहीं है जो होती है ना, कुदरत की तरफ दी हुई मिठास होती है, जो पक्का वो फल होता है। तो इसमें ये वो मिठास नहीं होती जो अब बाज़ारों में आ चुका है। लेकिन अभी जो हमारे पास खड़ा है ये फ्रेश खड़ा है, मिठास पूरी है। मिठास पूरी है, लेकिन इसके तो 2-3 ये माह भी भी हुए रहते हैं। तकरीबन 1-1.5 माह के बाद इसको हाथ लगेगा, यानी कि अब मार्केट में आएगा जब उतरेगा। ये मैंने पौधा अभी लगवाया था तकरीबन 3-4 महीने पहले, ये मतलब बूटी लगवाई है ना। जी सही है। जी ये क्यों लगवाई है? ये लगवाई है ऐसे कि यानी कि फिर जब ये ऊपर बड़ी होगी ना, मुझे इसका नाम नहीं है, आराम से अपनी ज़बान में और बोलते हैं, जी उर्दू में मुझे नहीं पता इसको कौन सा ज़बान कहते हैं। जी तो ऐसे कोई देख ले तो ये इसकी मतलब ये भी, ये बड़ी हो जाएगी, जी ये भी निकल रही है ना, ये इस तरह से रास्ता बंद कर देगी, यानी कोई चोरी शिकारी मतलब है कि कोई बंदा अंदर नहीं उतर सकेगा नीचे। जी हाँ हाँ भाई का कहने का मतलब ये है कि इसका जो कांटा है ना वो बहुत ज़्यादा। हाँ, ये ऊपर बड़ी होगी, अभी आप देख सकते हैं इसके कांटे देख रहे हैं, ये पूरी बड़ी हो जाएगी, ऊपर निकल जाएगी। अभी मैं दिखाता हूँ, जिस तरह ये किक्कर लगा हुआ है ना आगे से, जी इसको अब सीवी लग गई है। मैं आपको दिखा देता हूँ शायद नीचे पे, क्योंकि अभी शायद होगी भी नहीं नीचे से। जी अभी अब ये देख रहे हैं, इसको सीवी लगे नीचे से, वो कीड़ा लग गया है इसको। तो गुलफाम भाई ये कौन सा पौधा है? ये भाई वो है, शकरी है। ये बहुत छोटा पौधा है, इस पर फल बहुत ज़्यादा लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। देखो, तो ये कौन सा पौधा है ये गुलफाम भाई? किन्नू है। किन्नू है। तो इसने वक्फा किया है, ये एक साल फल देता है और दूसरे साल नहीं अब देता। ये देखा किन्नू ये देखो किन्नू, दिखा रहे जो हैं फल इसको। से ये देखो। अच्छा भाई फरूक, ये कौन सी इसको बीमारी है? ये फंगस है ना, फंगस। अच्छा जी।
ये जरा मुंह नहीं काला करें दी। अच्छा जी, कैमरा भाई जरा जूम करके दिखा सकते हैं। अच्छा भाई, आज हम आपको दिखा रहे हैं कि बाघ को कौन कौन सी बीमारियां लगती हैं। अब ये हम तकरीबन तीसरे हिस्से में तैयार हो चुका है। हाँ अच्छा, ये तो आ गया ना मौसमी। हाँ वो आ गया फ्रूट। सही है। ये हम आपको दिखा रहे हैं, ये बाघ हमारा अपना है, लेकिन ये भाई ज़राअत से आए हुए हैं। ये अब दिखा सकते, नीचे सारा दिखा बस इन्हें दे काम खत्म हो गया जेड़े भी जो है था। अच्छा सही है। हाँ ये जेड़ा दाना ना इथा ही अपना साइज बनावे थी, ये जेड़ा दाना ने अपना तैयार कर गई थी। अच्छा ये मोटा कारी जगह। जेड़ी असन बीमारी तो फंक्शन है ना। ये कौन सी मक्खी, हम आपको वो भी दिखाएंगे कि कौन सी मक्खी से बीमारी करती है। ये भाई ज़राअत से आए हुए हैं। पीली जाइए उसने पीली जाइए उसी, हमने तो देखी हुई है, लेकिन हम कहते हैं कि ये कैमरे में आ जाए ना, ज़रा दिखा देते हैं आप। वीडियो स्टॉप है। तो अब हम गुलफाम भाई से पूछेंगे कि ये बाग कितने एकड़ पर मुश्तमिल है और ये किन किन वैरायटी पर मुश्तमिल है। तो गुलफाम भाई बताएं, ये बाग किन एकड़ पर मुश्तमिल है और कितने एकड़ पे मुश्तमिल है। कितने एकड़ पर? ये यासिर भाई साहब, ये 10 एकड़ पे बाग मुश्तमिल है। तो दिखा देते हैं आपको, ये 10 एकड़ पे पूरा मुकम्मल है। आप कैमरा पूरा मुकम्मल पीछे बैक कैमरा खोल के दिखा दें। नहीं सर, नजर आएगा बैक कैमरा जाएगा बैक। ये देखिए हमारा बाग है और फल वगैरह भी लगा हुआ है। तो अब पानी की चारी हो गई है, पीटर वगैरह चला हुआ है पीछे, आप आवाज़ भी सुन सकते हैं। तो गुलफाम भाई से पूछेंगे कि ये कौन सा, तब उनको सही नज़र आएगा पीछे। हर बैक कैमरा नहीं खुला है पीछे फंक्शन है। चलें ठीक है। ये यासिर भाई ये फ्रूटर है। अब आप इसको कैसे दिखाएंगे? ये फ्रूटर है, ये सही है। तो ये जो आप अभी खड़े थे यहाँ पे, ये किन्नू का बाग, ये किन्नू का पौधा है। किन्नू का है? हाँ जी, इसे किन्नू कहते हैं। ठीक है। तो ये बाग गुलफाम भाई कितने एकड़ पर मुश्तमिल है? ये यासिर भाई 10 एकड़ पे मुश्तमिल है जी। तो अभी आप किधर जाएगा, मैं आपको इस तरफ ले जाता हूँ। इस तरफ ले जाते हैं? हाँ, ये जो नीचे आप देख सकते हैं, ये बनी हुई भी, ये पानी लगा रहे हैं, पीछे से मेरे आए हुए। तो उस तरह भी बाग अभी नया करना है इंशाल्लाह। तो ये बाग अब ये जो है ना, ये पौधा जो है ना, अब ये यानी कि बारी कर गया है, ठीक है, यानी कि रेस्ट कर गया, यानी कि अगले साल फिर ये खुद अपना फल देगा। ये गुलफाम भाई का कहना है कि ये एक साल फल देता है, दूसरे साल रेस्ट करता है और तीसरे साल फल देता है, ऐसा है ना गुलफाम भाई? हाँ, एक साल फल देगा, दूसरे एक साल फिर बारी करेगा। ठीक है। अब ये फ्रूटर खड़ा हुआ है, ये फ्रूटर है। ये आप देख सकते हैं कि ये फ्रूटर का फल भी इसके साथ लगा हुआ है। तो पानी की तैयारी आई, वज़ीर वगैरह आए हुए हैं। ये मैनेजर को टाइम नहीं मिलता, ये अपने चैनल पर बिजी होता है। किन्नू है, तो ये किन्नू का पौधा है। अभी हम आपको शक्करी दिखाएंगे, थोड़ा वीडियो फास्ट कर रहे हैं। कौन सा फल है ये? शक्करी इसे कहते हैं। शक्करी है, आपको दिखाएंगे, ये शक्करी है। ये इसका फल ये देख सकते हैं आप, ये देखें गुलफाम भाई के हाथ में है। तो हम आगे ले जाएंगे। ये इसने भी गुलफाम भाई ये भी रेस्ट कर रहा है, ऐसा है। ये भी एक साल फल देता है और दूसरे साल रेस्ट करता है। अभी देखें तो फल लगाया हुआ है, लेकिन ये रेस्ट कर रहा है। थोड़ा थोड़ा सा इसने फल लगाया, आप देख सकते हैं। ये देखें, वीडियो स्टार्ट हो। ये अब हम अभी दिखा रहे हैं कि ये प्याज की फसल की पनीर लगाया और बिलाल खान पानी लगा रहा है, ये देख सकते हैं आप। जी गुलफाम भाई से पूछते हैं कि फसल कब तैयार होगी और ये कब लगाएगी फसल? भाई यासिर, ये जो है ना प्याज की मतलब यानी कि ना यहाँ पे वो पनीर ही बना रहे हैं अपनी जी, ठीक है। यहाँ पे बीज हमने लगाया हुआ, फिर वो जो पूरा प्लाट देख रहे हैं ना, वो सामने सारा दिखा दें जी। तो उसके अंदर ये हमने सारा जो है ना प्याज जो है काश्त करेंगे इंशाल्लाह। ठीक, ये उसकी जो है ना पनीर यहाँ पे लगाई हुई है। भाई अभी पानी दे रहे हैं, क्योंकि ये पानी हम इसलिए दे रहे हैं कि ये जगह सख्त हो चुकी है। ऊपर से वो नीचे से निकल चुका है, लेकिन सख्त है ऊपर, ये पानी से नरम हो जाएगी। आपने दिखाया था ना पीटर स्लो स्लो पीछे से चल रहा था। ये मतलब इसके अंदर मतलब हम वो कर रहे हैं, पनीर ही तैयार कर रहे हैं। खुद बीज तैयार करो आप? हाँ, खुद अपना बीज तैयार कर रहे हैं इंशाल्लाह। तो फिर ये हम उधर काश्त करेंगे। अभी हम घर जा रहे हैं। तो गुलफाम भाई बहुत मसरूफ़ होता है, हमें इस बस थोड़ा सा वक्त दिया है। तो इसका अपना चैनल है, इसने मुझे मशवरा दिया है कि अपना चैनल बना वाला, तो इसका अपना चैनल फेमस हो गया जिस पर बहुत ज़्यादा वक्त देता है। तो इसका चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। शहरी अपडेट चैनल है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो मेरा चैनल भी सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें मेरे मेम्बर के साथ। अल्लाह हाफिज़। अगली वीडियो के साथ आपको मिलूँगा।